इस बार मैं जापानी मिठाइयाँ भेज रहा हूँ। ये देखो फिर से नई तरह की मिठाइयाँ। चलो खा कर देखते हैं। इसकी बनावट तो कमाल की है। ये नरम है लेकिन मुंह में जाते ही पिघल जाता है। ये नरम गोल मटोल मिठाई और इसका मीठा सॉस खा के तो मेरा मन ही नहीं भर रहा। ये कौन जैसी चीज क्या है? अरे इनका स्वाद तो रेड बीन्स जैसा है ना? रेड बीन्स से तो कुछ भी बना सकते हैं। इतना सब कुछ खाने से आप मोटी नहीं हो जाएंगी क्या? क्या कहा? मेरे जैसी गॉडेस कभी मोटी नहीं हो सकती, समझ गए? आप गुस्सा क्यों हो रही हैं? चुप रहो। देखो तो वो अकेले ही मजे ले रही है। ये ठीक नहीं है। हाँ मैं समझ गई।